हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज के वीडियो एडिटिंग का टॉपिक है बर्ड हैंड पर कैसे एडजस्ट करते हैं और एडिट कैसे करते हैं। चलो ये देखने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने बैकग्राउंड को पिक्सार्ट में ऐड करेंगे और अपने मॉडल की फ़ोटो भी ऐड कर लेंगे। तो चलो यहाँ से मैं अपनी मॉडल की फ़ोटो ले लेता हूँ और ऐड कर लेता हूँ और एडजस्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी अपनी फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है। इतना करने के बाद मैं डन कर लेता हूँ और अपने हाथों पर बर्ड की पीएनजी को ऐड करता हूँ। यहाँ से मैं अपने बर्ड को रोटेट कर लेता हूँ और अपने हाथों पर एडजस्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी अपने हाथों पर एडजस्ट कर लेना है। तो वीडियो को पूरा देखिए तो आपको पूरा वीडियो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ रख देता हूँ। अभी बर्ड पीएनजी को थोड़ा सा साइज इंक्रीज कर लेता हूँ। अब मैं जाऊँगा 2 बर्ड को ऐड कर लेता हूँ। इसको थोड़ा नीचे रख लेता हूँ, इसको भी नीचे, इस वाले को थोड़ा सा नीचे। अब हम जाऊँगा इफेक्ट में और ब्लर इफेक्ट को ऐड कर दूँगा जिससे हमारी फ़ोटो में रियलिस्टिक लुक आ जाए। तो यहाँ ब्लर करके एडजस्ट कर लेता हूँ। ऐसा ही इफेक्ट इस बर्ड पे पर डाल देंगे। तो चलिए ब्लर इफेक्ट में जाते हैं और ब्लर इफेक्ट डाल देते हैं। यहाँ से मैं थोड़ा सा कम रखता हूँ और ऐड कर लेता हूँ। यहाँ एडजस्ट कर लेता हूँ और डन कर देता हूँ। अब हम जाएंगे अपने जैकेट का कलर चेंज करने। तो चलिए इफेक्ट में जाते हैं और कलर टूल को सिलेक्ट करते हैं और अपने जैकेट के कलर को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से सिलेक्ट कर लिया है और मैं यहाँ से अपने जैकेट का कलर ग्रीन रख लेता हूँ और अब मैं पर्सन को क्लिक करूँगा और अपने ऑटोमेटिक पर्सन सिलेक्ट हो जाएगा। इतना करने के बाद इरेजर में जाएंगे और अपने हाथों को इरेज कर लेंगे। तो चलो यहाँ से मैं फटाफट इरेज कर लेता हूँ। इसी तरह से आपको भी फटाफट कर लेना है। एक्स्ट्रा पार्ट इरेज हो जाए उसका कोई टेंशन नहीं लेना है, उसको हम वापस से रीस्टोर कर लेंगे। तो यहाँ से मैं रीस्टोर कर लेता हूँ फटाफट। इसी तरह से आपको भी रीस्टोर भी कर लेना है। इतना करने के बाद फोटो को डन कर देंगे हम। अब हम जाएंगे स्नैपसीड ऐप में। तो चलो स्नैपसीड ऐप में जाते हैं और यहाँ पर फोटो ऐड कर लेते हैं। अब मैं जाऊँगा टून इमेज में, ब्राइटनेस को थोड़ा सा घटा लूँगा, कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, सैचुरेशन को भी थोड़ा सा घटा दूँगा, इसको भी थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, हाईलाइट को भी बढ़ा लेंगे, शेडो को थोड़ा सा कम रखते हैं, इसको भी थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं और डन कर देते हैं। अब हम जाएंगे सिलेक्टिव टूल पर और अपने फेस के एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे। अब थोड़ी सी ब्राइट कर लेंगे अपने फेस को, कंट्रास्ट थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, सैचुरेशन भी बढ़ा लेंगे, थोड़ा सा माइनस। और अब हम जैकेट को सिलेक्ट कर लेंगे, इसको माइनस रखेंगे, ब्राइटनेस को, कंट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, सैचुरेशन को भी बढ़ा लेंगे, इसको कम रख लेंगे, सॉरी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, सैचुरेशन को थोड़ा सा कम। और अपने पीछे के एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे, इसमें ब्राइटनेस थोड़ी सी बढ़ा लेंगे, कंट्रास्ट भी थोड़ा कम। अब हम कबूतर को सिलेक्ट कर लेंगे और इसमें थोड़ी सी
ब्राइटनेस को ऐड कर लेंगे, कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेते हैं और डन कर देते हैं। अब हम जाएंगे अपनी फ़ोटो में स्मूथनेस लाने के लिए, तो हम जाते हैं अपने डिटेल टूल पर और माइनस में ले जाते हैं स्ट्रक्चर को और शार्पनेस को थोड़ी बढ़ा लेते हैं। इतना करने के बाद हमारी फ़ोटो में एक अच्छा बेहतरीन लुक आ गया है। तो अब हम जाएंगे फ़ोटो को सेव करने। चलो फ़ोटो को सेव कर लेते हैं।